अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं जी। ये जी आज 1 जनवरी 2026 इस्लामाबाद का वेदर जी अल्लाह पाक के करम से ज़बरदस्त बारिश। सुबह सुबह बारिश का मौसम, बड़ा ज़बरदस्त वेदर बना हुआ है। और ये I8 का एरिया है। मैंने कहा जी आपको भी ज़रा व्यू एक करवा दें, एंजॉय करें। हल्की हल्की बारिश है और सर्दियों का आगाज़ मेरे ख्याल में आज से हुआ है। पहले तो कोई इतनी खुश सर्दी थी, लेकिन बारिशें जो हैं अब कल से तकरीबन स्टार्ट हो गई हैं। अल्लाह पाक का बड़ा करम है।